हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है कि आप सब लोग खुश होंगे। यार दरअसल मुझे काफ़ी लोगों ने कहा था कि वीडियोस में ना थोड़ा सा आवाज़ का मसला आ रहा है। इसको ज़रा मैं पीछे कर लूँ। आवाज़ का मसला आ रहा है तो उस आवाज़ के मसले को लेकर मैंने जो सा दराज पर एक माइक ऑर्डर किया था, जो कि अब इस टाइम मेरे पास है। ज़्यादा महंगा नहीं मुझे मिला, ये मिला है मुझे 270 में। बाकी आगे पता नहीं क्या चीज़ निकलती है। बाकी मैंने तो यार माइक ली है, लेकिन अगर ये सही नहीं मिलता तो हम फिर बाजार से जाकर खुद लेंगे। लेकिन अभी हम करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। तो आइए मेरे पास दरअसल कोई नाइफ वगैरह कोई कुछ चीज़ नहीं है, इसीलिए अभी की हमारी अनबॉक्सिंग कुछ अपने स्टाइल। और ये अनबॉक्स हो चुका है। अब देखते हैं इसके अंदर क्या क्या और इसके अंदर और कुछ भी नहीं है, सिर्फ इतने से के अलावा। अच्छा जी, चलें इसको भी खोल के देख लेते हैं फिर इसके अंदर क्या चीज़ है। रैपिंग तो बड़ी अच्छी की हुई है, अंदर से चीज़ पता नहीं क्या निकलती है। रैपिंग तो ऐसी और ये चीज़ निकली इतनी। ये हमारा माइक है। उम्मीद करते हैं कि इसकी आवाज़ थोड़ी अच्छी है। बाकी ये दराज पे सेल लगी हुई थी, उस वजह से मुझे 270 का मिला। वैसे पता नहीं कितना का मिलता क्या चक्कर है, लेकिन इसका ओवरव्यू अगर लिया जाए तो ये चीज़ 10 में से 6, इससे ज़्यादा इसको मार्क्स नहीं मिल सकते। जैसे लग रही है तार वगैरह इसकी कैसी हाई क्वालिटी की तार नहीं लग रही, लेकिन बस आवाज़ सही देता हो, बाकी तो कोई नहीं। चले आए फिर इसकी आवाज़ चेक करते हैं। गाइस कैसी लगी आवाज़ आपको। यार मुझे लग रहा है कि इसकी आवाज़ थोड़ी बेहतर है बाकी की निस्बत। बैकग्राउंड नॉइज़ थोड़ी ये कम दे रहा है, ठीक है। बाकी आप लोगों ने रिकमेंड करना है, अगर कोई और इससे अच्छा है उसको कमेंट में ज़रूर बताना है, ठीक है। और न्यू व्लॉग जल्द ही आएगा, तब तक के लिए मुझे दें इजाज़त। मैं हूँ आपको अपना होस्ट हुरैरा गुजर। और हाँ यार, एक बात कहना ही भूल गया, चैनल को लाइक शेयर कमेंट करो यार। अभी तक टीम अभी छोटी है, हमारी टीम को बढ़ाना है, इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर कमेंट ठोक दिया करो यार। You my roof look like a no-show, got diamonds by the bolo, come with the Tony Momo.